क्या नाम है आपका? दिनेश। दिनेश जी। क्या दिक्कत रहा करती थी आपको? एलर्जी। एलर्जी? कैसी एलर्जी? एलर्जी, खांसी, जुकाम, नाक बहना, छींक आना। ये हमेशा बना रहता था? हमेशा हमेशा। हमेशा है? जी। और लगभग कितने सालों से बना रहता था? करीब 3 साल हो गए। 3 साल है ना? जी। कोई भी दवा खाते थे, जब तक खाते थे तब तक ठीक, बस उसके बाद फिर हो जाता था, बस, हाँ जी है ना? जी। वैसे हो जाता था ना? जी। और हमेशा सर्दी जुकाम बना रहता था? हमेशा सर्दी जुकाम, सांस फूलना कस कस के। हाँ हाँ। उठा। ठीक है, हमारी दवा कितने दिन हो गए खाते? अभी 3 महीने हुए। 3 महीने। जी। अब एकदम ठीक है कि थोड़ा बहुत बाकी रह गया है? हल्का से जैसे बलगम कभी निकलता बस। हल्का, बाकी ठीक है एकदम? बस। कोई सर्दी जुकाम हुई 3 महीने से? सर्दी जुकाम तो वही हल्की जो चल रही वही है बस। वही है ना? जी। बाकी सब ठीक है? बाकी सब खांसी वगैरह? खांसी वगैरह नहीं आती। नहीं आती ना? हाँ, हाँ। ठीक है। पहले सुबह खांसी खूब आती थी। हाँ, यानी पहले से बहुत बेहतर हो गया, जी। है ना? लगभग कितने पैसा आराम मिल गया होगा पहले से अगर देखा जाए तो? 90% है। 90% के लगभग आराम हो गया है, ठीक है।